अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जोजी का जो सर्वो मोटर है इसको आ रहा है हीरो 5। हम सुई दबा कर दिखा रहे हैं आपको। देखिए इसको आ रहा है हीरो 5। हीरो 5 का मतलब जो हमको लग रहा है था इसके अंदर जो सेंसर है इससे प्रॉब्लम हो सकते हैं, मगर बोर्ड को प्रॉब्लम बोर्ड हम देख लिए प्रॉब्लम बोर्ड में नहीं है। तो पहला काम क्या देखिए, वो जो ये जो पैडल है इसको हम लगा दिया वायर में, ठीक है। इसके अंदर पैडल का अंदर जो सेंसर है इसको लिए हीरो 5 आ रहा है। ये पैडल का सेंसर ख़राब है, बाद में पता चला रिपेयर के चेक करने के बाद। हम ये पैडल का सेंसर पैडल चेक करने के बाद ही पता चलेगा इसको हीरो 5 जो है ना ख़त्म हो कि नहीं हो रहा है, ठीक है। हम कर रहे हैं, देखिए। अब देखिए हम हीरो 5 कैसे ख़त्म करते हैं। हम ये पहले वाला पैडल खोल दिया, जो पैडल एक ख़राब था, ठीक है। हम दूसरा वाला पैडल लगा रहे हैं। ये वाला पैडल अच्छा है, हम ये वाला पैडल लगा रहे हैं। देखिए हम स्विच दे दबा दिया। इसका जो हीरो था हीरो 5 ख़त्म हो गया इंशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह ख़त्म हो गया। फिर हम चेक कर रहे हैं, देखिए चल रहा है। पहले सीरीज से चेक करो, जैसे ये बल्ब जाता है ना उससे पहले चेक करना, क्योंकि शॉर्ट होगा तो लाइट फुल हो जाएगा, फिर ख़त्म नहीं ख़राब नहीं होगा। फिर अब डायरेक्ट देखे चेक करो। अब डायरेक्ट दे दिया, हम फिर चेक कर रहे हैं। देखिए हीरो 5 इंशाल्लाह ख़त्म हो गया। तो किसी को काम सीखना है, हम भी सीखना है, हमको पूरा आता नहीं, थोड़ा थोड़ा काम करता है। एक जोजी का बोर्ड ख़राब है पड़ा है, देखिए। किसी को सीखना है तो मेरा नंबर में कॉल कर सकते हैं। हम भी कुछ जानकारी लेना है, हमारा पूरा जानकारी नहीं मिला अभी तक। सुबह 7 बजे अभी तक दुकान ओपनिंग किया। किसी को कांटेक्ट करना है मेरा ये नंबर में कांटेक्ट करो 8240 75453। किसी का मोटर ख़राब है तो, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम।